तोड़ियन जी तोड़ियन हाँ साड़ी कितना अच्छा बोल लीजिए मोल कितने दिए? 1.65 ही लीजिए। माशाल्लाह बहुत अच्छी होगी, अल्लाह नसीब करे। 1 महीने बाद तकरास हो ही वैसी। हाँ जी, ये चाचा ने लिए 1,65,000 रुपये की खीरी वाले तक। ठीक हो गया, केड़ी जगह तो आया? ठीक हो गया, सरगोदा से आए हैं जी। इन्होंने 1,65,000 की ख़रीद ली है माशाल्लाह, अल्लाह नसीब करे इनको। खुशाब मंडी का मंज़र है जी, काफ़ी दूर दूर से यहाँ पर लोग आते हैं ख़रीदारी करने के लिए और लोग ले भी जाते हैं जानवर जितना भी महंगा हो। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स में माशाल्लाह लाजमी लिखिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं खुर्रम सईद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बकरा मंडी खुशाब। व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैर वाफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ जी। खुशाब की मंडी में मौजूद हूँ जी। खुशाब की मंडी रोज़ मंगल को लगती है। खुशाब से तकरीबन 5 किलोमीटर के फासले पर मंगूर गाँव में मंडी लगाई जाती है। आप स्क्रीन पर चेक करें माशाल्लाह गायों का बाड़ा है जी। और यहाँ पे बलैती गायें हैं जी, ऑस्ट्रेलियन फ्रीजियन वगैरह यहाँ आप देख सकते हैं जी। जर्सी क्रॉस साहिवाल ब्रीड की यहाँ पे सारी बछड़ियाँ मौजूद है जी। मलिक इरफान भाई हैं जी और इनके पास ये सारा माल खड़ा है जी। ये सारी बछड़ियाँ वगैरह चेक करें जी। काफ़ी ज़्यादा दोस्त कह रहे हैं कि बछड़ियाँ वगैरह परचेजिंग करनी हो, गायें वगैरह लेनी हो। ये भी 2 दांत और खीरी गायें बछड़ियाँ कह लें, ठीक है, और इम्पोर्टेड गायें हैं। अगर कोई बंदा इंटरेस्टेड हो तो खुशाब मंडी में विज़िट करके ये गायें ख़रीद भी कर सकता है जी। ये चेक करें माशाल्लाह। व्यूअर्स, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स में माशाल्लाह लाजमी लिखिएगा और आपको गायों के रेट्स वगैरह बताता चलें। यहाँ पे ये जो गायें खड़ी हैं जी 1,40,50 हज़ार से स्टार्ट हो रही हैं। और जिस तरह ये बड़ी गायें और अच्छी ब्रीड की गायें होगी, ठीक है, ये 3.5-4 लाख रुपए तक यहाँ पे ये सेल हो रही हैं। छोटी बछड़ियाँ भी यहाँ पे मौजूद हैं और छोटी बछड़ियों के रेट्स वगैरह भी लेंगे। चलते हैं छोटी बछड़ियों की तरफ। ये भाई के पास 3 छोटी बछड़ियाँ खड़ी हैं, इनका रेट ले लेंगे ताकि आपको अंदाज़ा हो सके। भाई क्या हाल है, ठीक है? बच्ची तक के मुल कितना है? 2,10,000 खीरी है ना, खीरी बछड़ियाँ जी और 2,10,10,000 रुपये की इनकी डिमांड हो रही है। तो ये खुशाब मंडी का मंज़र है जी। काफ़ी तादाद में यहाँ पे बछड़ियाँ आती हैं, ऑस्ट्रेलियन फ्रीजियन वगैरह, वलैती क्रॉस, साहिवाल की क्रॉस, ठीक है, ब्रीड यहाँ पे मौजूद होती है। ये यहाँ पे चेक करें माशाल्लाह। ये यहाँ पे कोई बंदा इस बछड़ी का रेट पूछ रहा था तो व्यापारी आज़ाद कह रहा है जी 80 की दे दे, तो ये रेट चल रहा है जी। यहाँ पे ये चेक करें माशाल्लाह, खूबसूरत बछड़ियाँ जी, कम पैसों वाली बछड़ियाँ जी। अगर कोई बंदा ख़रीदना चाहे तो कम पैसों में भी यहाँ पे मिल जाएंगी आपको। चोलिस्तानी बछड़ी है जी माशाल्लाह। खीरी है, खीरी है भी मंगने वाली है। ठीक हो गया, ये भी क्रॉस के नज़दीक है जी और चोलिस्तानी है जी और अभी खीरी है माशाल्लाह। ये भाई के पास और भी यहाँ पे माल मौजूद है। इस छोटी थे कितने पैसे? ये तो मंगते 70,000 आते, फाइनल 65,000। ठीक हो गया, 65 की हो जाएगी। और ये वाली ये तो मंगते 1 लाख का, फाइनल 90,000। ठीक हो गया। ये साहिवाल वाली, ये साहिवाल ये तो मंगते 1 ये 15 दी फाइनल दे छोड़। ठीक हो गया। अपना फ़ोन बच्चा, ठीक हो गया, अपना फ़ोन नंबर दो। 0302 0302 74 34 119। नाम मोहम्मद परवेज़ बुलवाल। नहीं बुलवाल नहीं, तहसील साहिवाल, जिला सरगोदा, अड्डा चावे वाला। ठीक हो गया, ठीक है, सरगोदा साइड में जी। लोकेशन राधन रोड दी। ठीक हो गया। इंशाल्लाह हर किस्म की बच्ची लभदी है, जिस किस्म की लेनी हो, ठीक हो गया, बड़ी लेनी हो, छोटी लेनी हो, 2 लाख तक बच्ची लभदी। आपस की गल है, नाराज भी नहीं होना। अगर है बच्ची मैं लेनी हो, ये बच्ची तो लेनी है तो 1000 और कम दे दे। नहीं 1000 वाले पास ये मैं अपना मुल दसा 50 की गुंजाइश 50 नहीं होती। कितने तक हो वैसे? ये तेन गल कर बैठा अपनी 70,000 की, तेन 65 की गल कर। अच्छा चले जी, मेरा भी दिल था कि एक बछड़ी ले जाऊं यहाँ से, लेकिन भाई से सौदा नहीं होगा तो भाई को मैंने 50 बोला है, लेकिन भाई ने कहा मेरी 65 की ख़रीद है और मैंने इतने में ही दे देनी, चले खर्चा पूरा हो जाए। ठीक है भाई, मेहरबानी, शुक्रिया। तो इस तरफ ये छोटी बछड़ियाँ और खड़ी हैं। ठीक हो गया। तो यहाँ पे ये बछड़ी खड़ी है चोलिस्तानी में, ये चेक करें माशाल्लाह।
खूबसूरत छोटी छोटी बछड़ियाँ जी, सहीवाल क्रॉस की। ये सहीवाल प्योर में है जी माशाल्लाह। ये बछड़ियों का एरिया जी, यहाँ पे आपको हर किस्म की बछड़ी मिलेगी। ये क्रॉस के नज़दीक है, ये वाली बछड़ी आप चेक करें, ये इंशाल्लाह क्रॉस हो जाएगी। ये चेक करें, वहाँ पे सौदा चल रहा है, 1,65,000 रुपये की इसकी डिमांड कर रहे हैं। वहाँ एक सौदा हुआ है तो कह रहे हैं एक ठिस का मतलब होता है 1,80,000, ठीक हो गया। और यहाँ पे एक बछड़ी खड़ी है माशाल्लाह, अच्छे गुल्लों में जी, और अच्छी मोटी ताज़ी बछड़ी है जी। मालिक यहाँ पे मौजूद नहीं है। तोड़ियन जी, तोड़ियन हाँ साड़ी कितना अच्छा कितना? मोल लगी, मोल कितने दिए? 165 दी गई माशाल्लाह बहुत अच्छी होगी, अल्लाह नसीब करे। 1 महीने बाद तकरास हो ही वैसी। अल्लाह। हाँ जी, ये चाचा ने लिए 1,65,000 रुपये की, खीरी वाले तक जी ठीक हो गया। केड़ी जगह तो आया? ठीक हो गया, सरगोदा से आए हैं जी। इन्होंने 1,65,000 की ख़रीद ली है माशाल्लाह, अल्लाह नसीब करे इनको। खुशाब मंडी का मंज़र है जी, काफ़ी दूर दूर से यहाँ पर लोग आते हैं ख़रीदारी करने के लिए, और लोग ले भी जाते हैं जानवर जितना भी महंगा हो। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स में माशाल्लाह लाजमी लिखिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।